हेलो दोस्तों, वी केयर फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं कोकास डीएक्स कफ सिरप का। क्योरवेल कंपनी द्वारा बनाया गया ये प्रोडक्ट, जिसकी मार्केट वैल्यू 120 रुपये और आपको ये मिलता है 100 ml की क्वांटिटी में। दोस्तों, इसको यूज़ किया जाता है ड्राई कफ के लिए या किसी एंटी एलर्जिक कफ के लिए, स्मोकर कफ के लिए इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों, इसको यूज़ करने से पहले एक बार शेक कर लें अच्छी तरह से, और इसकी 5-5 ml दिन में आप 3 से 4 बार आप ले सकते हैं गर्म पानी के साथ। दोस्तों, अगर आप ज़्यादा ठंडी में ले रहे हैं तो हल्के गुनगुने पानी में आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों, इसके अंदर जो डाला गया है वो है डेक्स्टोमिथोरफोन और क्लोरफेनामाइन। डेक्स्टोमिथोरफोन जो कि कफ सुप्रेसेंट है, जो कि किसी भी तरह के अगर ड्राई कफ आपको हुआ है तो उसको दबाने के लिए डेक्स्टोमिथोरफोन हाइड्रोब्रोमाइड आपको हेल्पफुल होगा। और क्लोरफेनामाइन एक एंटी एलर्जिक एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है, जो कि अगर आपके नाक नूक ज़्यादा बह रही हैं, आपकी आंखों में से ज़्यादा पानी आ रहा है कफ की वजह से, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें 2 mg ज़्यादा क्लोरफेनामाइन डाला गया है, यानी जो 5 ml का कंटेंट्स है उसमें 4 mg आपको क्लोरफेनामाइन मिलता है, जिससे इसका रिजल्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाता है बाकी सब ड्राई कफ सिरप से। जिस तरह से अगर आप यूज़ कर रहे हैं ZX वगैरह या टस्केउ DX वगैरह, उनसे इसका रिजल्ट ज़्यादा हो जाता है। दोस्तों, बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट है, कंपनी का क्वालिटी बेस्ड प्रोडक्ट। आप इजीली किसी मेडिकल स्टोर से इसको ले सकते हैं। एंटी हिस्टामिनिक और कफ सुप्रेसेंट काम करता है। दोस्तों, बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। अगर इसको आप ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो सेडेशन कोज कर सकता है, जिसकी वजह से आप मशीन वगैरह पर काम करने से बचें। दोस्तों, ड्राइविंग करने से बचें अगर आप इसको ले रहे हैं। और ये शेड्यूल एच ड्रग है दोस्तों, तो इसको बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के आप यूज़ ना करें। आप इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरी डेट देख कर ही लें, कोई भी दवा अगर खरीद रहे हैं आप। और बात करते हैं इसकी डोज की, तो इसको 5-5 ml एडल्ट्स में दिन में 3 से 4 बार आप ले सकते हैं। अगर पीडिया को, किसी छोटे बच्चों को आपको देना, चिल्ड्रन को देना है, तो आप 2.5 ml की डोज बच्चों को, 6 साल से ऊपर के बच्चों को आप दे सकते हैं दिन में 2 से 3 बार। तो कैसे इसे यूज़ करना मैंने आपको बता दिया। ये कोकास डीएक्स का रिव्यू था। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं, और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।